अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि इसमें हम सीखेंगे कि वन प्लस मोबाइल के जो भी साउंड के इश्यूज़ हैं उनको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपने सेटिंग ऑन कर देनी है और सेटिंग के बाद आपने डायरेक्ट उस पर सर्च करना है साउंड्स। ठीक है, जैसे ही आप साउंड सर्च करेंगे तो आपके पास आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। उसके बाद आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका साउंड कोई ख़राब तो नहीं। यहाँ से आप अलार्म वॉइस, मीडिया वॉल्यूम सब कुछ सेट कर सकते हैं। ठीक है, अगर तो ये कम है तो आप इनको ज़्यादा कर सकते हैं। देन आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करें और देखें आपका टच एंड वाइब्रेशन तो ऑन नहीं है। अगर तो ऑफ है गुड, नहीं तो फिर आप उसको भी ऑन कर सकते हैं। देन अब हम नेक्स्ट आप यहाँ पे करेंगे साउंड सिस्टम की तरफ जाएंगे। साउंड सिस्टम जाने के बाद ये नीचे आपके पास साउंड सिस्टम आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप टच साउंड, डायल पैड साउंड, स्क्रीन लॉक साउंड एंड स्क्रीनशॉट साउंड ऑन कर सकते हैं। वेल टच साउंड से मैं तंग होती हूँ तो मैंने इसको ऑफ रखा हुआ है। ठीक है, तो आप यहाँ से इन सबको ऑन या ऑफ कर सकते हैं, ये आप तक है। देन अगर आप अपने फ़ोन वन प्लस की रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो बहुत इजी है। आप फ़ोन रिंगटोन में जाएं और कोई भी अपनी रिंगटोन लगा सकते हैं। मुझे जो पर्सनली पसंद है वो वन प्लस की अपनी ओरिजिनल रिंगटोन ही है, तो मैंने वही लगाई हुई है। आप भी यहाँ पे जाकर उसको सर्च कर सकते हैं और अपने फ़ोन पे अप्लाई कर सकते हैं। वेल आज की वीडियो इसी बारे में थी। आई होप आपको पसंद आई हो। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा और मुझे नेक्स्ट वीडियो बता देंगे किस टॉपिक पर बनानी है। आई होप यू एंजॉय। ओके, अल्लाह हाफिज़।